नमस्कार दोस्तों, पीजी टेक्निकल में आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने भी इंस्टाग्राम रील से कोई वीडियो डाउनलोड करी है और गाइस गैलरी में वो वीडियो आने के बाद अगर आपकी वीडियो पर आवाज़ नहीं आ रही है, म्यूज़िक प्ले नहीं हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, इंस्टाग्राम रील्स पर जो है म्यूज़िक प्ले नहीं हो रहा है। आपने जो है इंस्टाग्राम रील से वीडियो डाउनलोड करी है, लेकिन गैलरी में आने पर उस पर जो है म्यूज़िक नहीं बज रहा है। तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हो, और गाइस किस तरीके से इंस्टाग्राम रील से आप बड़ी आसानी से जो है इंस्टाग्राम रील को डाउनलोड करो, जिससे कि दोस्तों गैलरी में सेव होने के बाद उस पर जो है म्यूज़िक भी बजे, म्यूज़िक भी प्ले हो। तो इसके लिए गाइस आपको इंस्टाग्राम एप्लीकेशन में जाना है। इंस्टाग्राम में आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो इंस्टाग्राम रील से अगर आप किसी भी वीडियो को डाउनलोड करना चाहते हो, वो भी म्यूज़िक के साथ, तो इसके लिए गाइस यहाँ पर मैं जो है एक वीडियो को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो गाइस फिलहाल मैं यहाँ पर इस वाले सॉन्ग को डाउनलोड करना चाहता हूँ, वीडियो को डाउनलोड करना चाहता हूँ। तो इसके लिए गाइस आपको जो है इस सेंड बटन पर आपको क्लिक करना है, इस शेयर वाले आइकन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर ऐड रील टू योर स्टोरी पर क्लिक करना है। इसके बाद गाइस ये जो है रील आपकी जो है स्टोरी पर यहाँ पर ऐड हो जाएगी कुछ इस प्रकार से। तो आपको इस वीडियो को कम्प्लीटली यहाँ पर आपको इसे फुल कर देना है। और इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको जो है थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद आपको सेव पर क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करते ही ये जो है वीडियो जो है आपकी मोबाइल की गैलरी में विद सॉन्ग जो है डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पर आपको इस वीडियो को स्टोरी पर नहीं लगाना, अगर आप लगाना चाहो तो लगा सकते हो, लेकिन इसको लगाने की ज़रूरत नहीं है। सेव करने के बाद यहाँ से आप बैक आ सकते हो, और इसके बाद आपको सिंपली अपने मोबाइल की गैलरी में जाना है। जी हाँ दोस्तों, गैलरी में आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो है वीडियो हमारी डाउनलोड हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हो यहाँ पर हमारी जो है वीडियो गैलरी में सेव हो चुकी है। यहाँ से आप इस वीडियो को प्ले कर सकते हो। आप देख सकते हो सॉन्ग के साथ हमारी वीडियो जो है गैलरी में सेव हो चुकी है। तो इस तरीके से आप इंस्टाग्राम रील से आप जो है इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो। अगर आपकी भी इंस्टाग्राम रील पर जो है म्यूज़िक नहीं बज रहा है, डाउनलोड करने के बाद इंस्टाग्राम रील का जो है साउंड नहीं बज रहा है, तो इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो। तो गाइज़ कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर देना।